हेलो बच्चों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं ये फ़नी ट्रेन। ये ट्रेन बहुत ही ज़बरदस्त होती है और ये बहुत ही फ़नी होती है। इसमें म्यूज़िक भी होता है और बहुत सारे टॉयज़ भी होते हैं इसके अंदर। और ये ट्रेन आगे चलती जाती है और पीछे पीछे ये छोड़ती जाती है। ये बहुत ही अच्छी ट्रेन है। चलो हम आपको इसको दिखाते हैं। इसमें म्यूज़िक होता है, लाइट होती है और ये बहुत अच्छी ट्रेन है। चलो इसको करते हैं हम लोग ओपन और इसकी होती है यहाँ से ओपन। चलो हम लोग निकालते हैं। इसमें निकलते हैं ये ऐसे छोटे छोटे से बॉक्स। ये निकल आए छोटे से बॉक्स। ये है कैक्टस का एक ट्री, इसको मैंने रख दिया साइड में। और ये निकल आया ये इसकी ये फिलिंग आ गई है। ये देखो ऐसे करके रख दी है मैंने। और ये आती है आपकी ट्रेन। ये होती है ट्रेन। ये देखो दिख रही है आप लोगों को, अंदर वायर्स दिख रहे हैं। ये देखो ट्रेन के व्हील्स दिख रहे हैं। ये है व्हील, ये है व्हील, ये बड़े वाले व्हील्स हैं। ये इसकी स्टीयरिंग होती है। इससे देखो ये ऐसे मुड़ती है, देखो मुड़ती हुई दिख रही है आप लोगों को। ये इसकी स्टीयरिंग होती है। यहाँ पर डलते हैं सेल, जो कि इसमें पहले से पड़े हुए हैं। ये 2 सेल डलते हैं इसमें। इसको मैंने कर दिया है बंद। अब इसका ढूंढते हैं इसका बटन कहाँ होता है और इसको चलाते हैं कैसे। तो सबसे पहले तो हमें करना क्या है, इसको ये इसमें लगा देना है। सबसे पहले मैंने इसको इसमें लगा दी है। ये इसमें लग गई है, ऐसे देखो लग गई है। और इनको रख दो साइड में। पहले तो सबसे पहले ये बताओ, ये ट्रेन देखने में कैसी लग रही है? सुंदर लग रही है, नहीं लग रही है? ये बताओ सबसे पहले। फिर हम लोग करते हैं इसको स्टार्ट। और इसका बटन कहाँ है स्टार्ट करने का? बटन हमें ढूंढना पड़ेगा। ये मैंने ढूंढा, ये मिल गया मुझे बटन। तो मैं बटन दबाने वाला हूँ। इससे पहले आप लोग सब्सक्राइब बटन दबा दें और जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और इसको हम लोग रख देंगे साइड में। चलो करते हैं स्टार्ट। 1 2 3 स्टार्ट। और ये देखो ये कैसे चल रही है, देखिए आप लोगों को कैसे छोड़ती जा रही है। देखो देखो डिज़ाइन बन रही है। और इसको हम ऐसे करेंगे, ये देखो ऐसे करके मैंने इसको मोड़ दिया है तो ये गाड़ी पूरी घूम जाएगी। ये देखो, अब देखो हम करेंगे उस साइड। ये देखो गाड़ी पूरी उस साइड चली जाएगी। देखो साइड मुड़ती आ रही है। कैसी डिजाइन आ रही है इसको। और साइड होगा आप लोगों को। ये देखो ट्रेन कितने आगे तक चल के आ गई है। और इसको मोड़ने के लिए हम लोग और मोड़ने के साइड आ जाएगी। जैसे कोई छोड़ती चली आ रही है। अब हम दिखाएंगे आपको इसमें कैसे डिज़ाइन बनाए। देखो देखो देखो, इसको करो बंद। ये देखो ये ट्रेन आ रही है आप लोगों के पास चल के। और ये लाइन को गिराते हुए आएगी। देखो ये देखो कैसे कैसे करके चलती जा रही है और सबको धक्का मारते जा रही है। ये देखो अब ये ऐसे गिराने वाली है सबको, एक जगह इकट्ठा कर देगी ये। और ये बहुत पावरफुल ट्रेन होती है। ये सबको गिराती चली आ रही है। देखो कैसे सारे उसने एक तरफ कर दिए, धक्का मार के एक तरफ कर दिए। ये इसने अलग ही डिज़ाइन बना दिए। और अब हम इसके सामने ये कैक्टस था वो हम इसके सामने रखेंगे, ट्रेन के सामने। देखते हैं इसको गिरा पाएगी या नहीं। अरे ये तो सबको एक साइड करती चली आ रही है। ये तो रोक ही नहीं रही, कोई इसको नहीं रोक पा रहा है। और ये तो भक्ति चली आ रही है। और इसका पावर बढ़ाने के लिए हम लोग इसको हटा देंगे ऐसे। अब देखो और जल्दी जल्दी सबको गिराएगी। ये देखो गिरा दिया है। सामने कैक्टस आ गया, कैक्टस आ गया। कैक्टस को भी धक्का मार दिया। चलो हम लोग उठाते हैं सारे ये और इसके सामने रख देते हैं। अब देखो निकल पाती है नहीं निकल पाती है। देखो हम लोग ऊपर से गिरा रहे हैं ना इसके सामने। बहुत ही पावरफुल ट्रेन है। देखो सारा गिराती चली आ रही है, रोकी नहीं रही है। ये कैसे भाग रही है। चलो उसको हम करते हैं साइड पे। इस साइड आएंगी और इसके सामने लगा देंगे सारे, जिससे निकल ना पाए। इसको तो कोई भी नहीं रोक पा रहा। अब हम डालेंगे सबसे बड़ा वाला ये। देखो इसको गिरा पाती है नहीं गिरा पाती है। अरे उसने तो इसको भी सरका दिया। ये तो रोक ही नहीं रही है ट्रेन किसी चीज़ से भी। बहुत ही डेंजर। अरे ये कहाँ से आ गया? वाह ये आ गया है बहुत बड़ा पहलवान। और ये इसको रोक के दिखाएगा। देखो रोक पाता है कि नहीं। अरे उसने तो इसको भी सरका दिया। पैर से रोकने की ट्राई कर रहा है लेकिन रोक नहीं पा रहा है। रोको रोको, कुछ तो करो और रोको।
ये आ गया है अंदर टीका। अब ये लगाएगा पैर और रोकने में कोशिश करेगा। ओ ये तो पहले ही गिर गया आपसे। गिरो नहीं, अब इसको रोकना भी है। और ये फिर से गिर गया और प्लेन बहुत पावरफुल है, तो कोई भी नहीं रोक पाया इसको। अब हम लोग लेके आएंगे ये सीढ़ियाँ और रख लेंगे इसके आगे ऐसे। अरे इसको तो कोई भी नहीं रोक पा रहा है। तुम रोको, तुम भी ट्राई करो, तुमसे रुक जाए। तुम भी ट्राई करो, देखो तुमसे रुक जाए। कोई भी नहीं रोक पा रहा। चलो इसको हम बिठा देते हैं इसके ऊपर। बैठ जाओ तुम इसके ऊपर, ऐसे करके लेट जाओ इसके ऊपर। ये देखो लेट गया है, इसको भी खींचती है और उसका